Hello friends, welcome to Technomatrix, and today we will be unboxing Boat Wave Pro 47. And I have already unboxed the whole contents. You will get a watch along with a USB cable as usual. There's a sticker on the left and 1 year warranty. बोट एक्चुअली वन ऑफ दोज पॉपुलर ब्रांड्स स्मार्ट वॉच में जैसे हर इंसान लेना बहुत पसंद करता है, क्योंकि ये एक प्रीमियम और मिड रेंज स्मार्ट वॉचेस बनाने के लिए जाना जाता है। फीचर्स की अगर मैं बात करूँ, बोट वेव प्रो 47 के अंदर आपको स्टेप्स काउंट, हार्ट रेट एंड अलॉन्ग विद द ब्लड प्रेशर मॉनिटर, SpO2 जो हमारे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन लेवल है, वो अभी कोविड टाइम से जो बहुत ज़्यादा काम आया था। आपके बॉडी का टेम्परेचर, जैसे मैं आपको बता भी देता हूँ, मेरी बॉडी का टेम्परेचर क्या बताता है एग्जैक्ट 97.1। हाँ, ऑलमोस्ट सेंसर्स इसके एक्यूरेट है, क्योंकि आई हैव बीन यूजिंग इट फ्रॉम द लास्ट 1 डे। बैटरी बैकअप नॉर्मल यूसेज में अराउंड 7 से 10 दिन, और थोड़ा सा हैवी यूज़ किया, बट ऑन एन एवरेज इट इज़ मोर देन अ वीक। एंड वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग जो इसकी मुझे बहुत अच्छी लगी, वो है इसका फास्ट चार्ज। ये कॉल नोटिफिकेशंस टैप करके आप इसके फेसेस बदल सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो एक बहुत अच्छा फीचर मुझे इसका मिला, वो 30 मिनट्स के अंदर ये फास्ट चार्ज फुल चार्ज हुआ 0 to 100%। अभी बिग बिलियन डेज सेल अभी लाइव है, सो उसमें आप इसे बहुत ही कम प्राइस पे ले सकते हैं। और आई थिंक अगर आप कोई अच्छा सा कार्ड या अच्छा सा हैवी डिस्काउंट अगर अप्लाई करते हैं, सो यू विल गेट दिस वॉच अंडर 2000। इट्स अ वेरी प्रीमियम फील वॉच, आई मीन। सो जस्ट वांटेड टू मेक दिस वीडियो रियली शॉर्ट। आई होप आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके नीचे सेक्शन में बताइए दैट व्हाट एल्स डू आई नीड टू एक्सप्लेन इन दैट, बिकॉज आई विल बी मेकिंग माई वीडियोज़ वेरी शॉर्ट। यूजुअली होता है 8 से 10 मिनट के वीडियोज़ होते हैं किसी भी चीज़ को रिव्यू करने के, बहुत सारे फैंसी इमेजेस और वीडियोज़ डाली जाती हैं, सो दैट इज़ ऑफ नो यूज़। इट विल बी रियल, इट विल बी रॉ, एंड इट विल बी द वे you want. Okay, so until next time, keep subscribing and do like, share and subscribe. Thank you.